So hello everyone. Today we are going to discuss about the environment current affairs, and we will cover the news from 10th of May to 17th of the May. So let's start with the first news, and that is sal forest habitat stretches over unprotected areas. So yahan pe jo tortoise hai, sal forest tortoise, so they are extending in other habitat like unprotected habitat. So the they are heavily hunted for the food, and it is collected both for local use and such as decorative mask and international wildlife trade, etc. So we need to conserve that, or we need to aware about their poaching and hunting. So the study by ecologists from the Wildlife Institute of India, Dehradun. So exactly, dekhte fir ye news mein to the more thing about that ki sal forest tortoise exactly kya hai, so it is also known as the elongated tortoise, and the sal forest tortoise is widely distributed over the eastern and northern India and Southeast Asia. So it is also known as the Asian forest tortoise, and also commonly known as the Asian brown tortoise. Okay, so yahan pe picture provide kiya aapko, so you can see the picture of the sal forest tortoise or elongated tortoise or Asian forest tortoise. All are the similar names for these tortoise. So next thing is, it is critically endangered in IUCN red list, so higher degree of protection must be over there. So it is because it is heavily hunted for the food. Okay, so it is heavily hunted for the food, and it is critically endangered under the IUCN red list. So according to the IUCN, the species have almost 80% decline, or 80% have fallen in the last three generations, like 90 years mein iska 80% population kam hua hai. Theek hai? And next thing is, sal forest tortoise is widely distributed. We already looked at ki eastern and northern India, southeast India, and we are going to see the overall region of the sal forest. So first of all, we need to understand where is the exactly what is the tortoise and etc. uski exactly लोकेशन जो होता है, तो वो रिवराइन लोकेशन है, रिवराइन रीजन्स में ये मोस्टली होता है. एंड हाउएवर इट इज नॉट अ कॉमन इन ऑफ दिस टेरियन, सो इट इज जनरली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवरऑल द इंडिया, बट द मेजर लोकेशन इज द सैल फॉरेस्ट एरिया. सो अराउंड 29% ऑफ द प्रेडिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ दिस स्पीसीज फॉल विद इन द हाई ऑकरेंस फायर जोन्स. ठीक है, सो इट इज द अनदर रीजन. सो फायर जोन जो इंडिया में लोकेटेड हुए हैं, जितने भी जहाँ पे हाईली थ्रेट है फॉरेस्ट को, फायर जोन का, एंड इसके रिगार्डिंग हमने फॉरेस्ट फायर रिपोर्ट से कुछ, तो वो ऑलरेडी जनवरी के करंट अफेयर्स में हमने कवर किया है. सो एग्जैक्टली डिक्रीज अदर भी रीजन है कि फायर ऑल्सो डिक्रीज द सॉइल मॉइस्चर लेवल्स एक्सेट्रा, एंड इट डिस्टर्ब द फॉरेस्ट फ्लोर इकोसिस्टम, सो दैट इट इज डिरेक्टली और इनडिरेक्टली गोइंग टू अफेक्ट दिस सैल फॉरेस्ट टॉर्टाइज. So the conservation status already we discussed, it is a critically endangered, and the population of the species may have fallen about 80%. Okay, so next thing is 23 of the 29 species of freshwater turtle and tortoise species found in India, so it comes under the threatened category in the IUCN red list. So jitne bhi freshwater and turtles ho gaya tortoise hai, total 29 jo major turtle and tortoise hai, to usme se 23 India mein milte hai. So ye important thing hai, and उसके कुछ डिक्लाइनिंग डेटाज यहाँ पे ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है. प्रोटेक्टेड एरियाज डेजिग्नेटेड इन लार्जली मैमल सेंट्रिक वे एक्सेट्रा. सो वे फॉरवर्ड, व्हाट इज द वे फॉरवर्ड, सो मॉनिटरिंग इज नीडेड. सो वी मस्ट हैव टू गिवन द फैक्ट दैट टॉर्टाइज आर इक्वली थ्रेटन्ड एज द टाइगर्स, सो देर इज अ नीड फॉर रेगुलर मॉनिटरिंग ऑफ द स्पीसीज एज वी डू फॉर द टाइगर कंजर्वेशन. सो एग्जैक्टली वही टॉर्टाइज कंजर्वेशन प्रोजेक्ट इज नेसेसरी. सो the focus efforts is in summer sal forest tortoise select moist patches such as dry streams beds etc, and transboundary collaboration. So these are the some focused efforts. And next is the additional information, that that is the transboundary conservation reserve for the tigers like Manas in Indo-Bhutan region and Sundarban. So similarly we have to protect these tortoise in similar region like Manas and Sundarban, so which are generally falls under the Tarai section. And sal forest is almost located in the Tarai section, which have the capability to sustain or grow in some wetland areas also.
है इन, और वी कैन से कि जहां पे ज्यादातर वेटलैंड रीजन होता है या फिर मार्शी लैंड्स है तो वहां पे भी ये ग्रो हो सकते हैं, दैट इज सैल फॉरेस्ट। एंड एग्जैक्टली दिस इज द बेस्ट रीजन फॉर द टर्टल एंड टॉर्टाइस हैचिंग साइट्स और देयर मेजर हैबिटेट्स। सो क्रिटिकली एंडेंजर्ड ब्रैकिश वाटर टर्टल बट्टागुर बस्का इज डिस्ट्रीब्यूटेड। सो देर इज अनादर वन ब्रैकिश वाटर टर्टल। ब्रैकिश वाटर मीन्स वेयर सलाइन वाटर एंड फ्रेश वाटर मर्जेस, मीन्स द माउथ ऑफ द रिवर। सो जहाँ पे माउथ ऑफ द रिवर है लाइक सुंदरबन वगैरह रीजन, तो वहां पे हम ब्रैकिश वाटर बोल सकते हैं। तो वहां पे एक मेजर टर्टल है, दैट इज ब्रैकिश वाटर टर्टल, दैट इज बटागुर बस्का। ओके, सो ये भी क्रिटिकल एंडेंजर्ड, क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट में आता है। सो जस्ट हैव अ लुक फॉर दैट स्पीसीज, ब्रैकिश वाटर टर्टल, दैट इज बटागुर बस्का। ओके, सो ब्रैकिश वाटर नॉर्दर्न रिवर्स जहाँ पे मोस्टली साउथ ईस्ट एशिया, ओवरऑल ये वर्ल्ड में सॉरी साउथ ईस्ट एशिया, एशिया एंड साउथ एशिया में ये ज्यादातर स्प्रेडेड है, एंड इंडिया में भी इनका लोकेशन है, एंड इट इज ऑल्सो क्रिटिकली एंडेंजर्ड। सो इसके रिलेटेड सम ऑफ द इंफॉर्मेशन दिया है आपको, सो यू हैव टू गो थ्रू दिस। ओके, सो नेक्स्ट इज दैट इज हर्पेटोलॉजिकल कंजर्वेशन एंड बायोलॉजिकल। सो इसका एक कुछ रिपोर्ट्स है या फिर उनका जर्नल्स होते हैं, सो दैट पब्लिश रिसेंटली। सो उनके जो यहाँ पे पब्लिश हुआ जर्नल, तो उसमें भी थ्रेट शो किया है फॉर द टर्टल्स। सो दैट इज द 90% ऑफ पोटेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्पीसीज, एलोंगेटेड टॉर्टाइज हो गए या फॉल्स आउटसाइड द करंट प्रोटेक्टेड एरियाज। सो इनके भी पॉपुलेशन कम हो रहे हैं, ऐसे यहाँ पे मेंशन किया था। सो जस्ट गो थ्रू दिस रिपोर्ट और जर्नल, सॉरी दैट इज नॉट रिपोर्ट, दैट इज जर्नल। सो हेरपेटोलॉजिकल कंजर्वेशन एंड बायोलॉजी। ओके, सो देखो यहाँ पे नेक्स्ट होगा कि सैल फॉरेस्ट क्या होता है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है। सो अ फॉरेस्ट टाइप डोमिनेटेड बाय सिंगल प्लांट स्पीसीज कॉमनली नोन एज सैल ट्री, शोरिया रोबस्टा। सो दिस इज द ट्री, दैट इज सैल ट्री, शोरिया रोबस्टा। सो इनका मेजरली मतलब डोमिनेशन ज्यादा है कि सैल ट्री में सब टाइप्स आते हैं, बट इंडिया में शोरिया रोबस्टा ये सबसे ज्यादा दिखता है। दैट इज इट बिलोंग्स टू द कैटेगरी ऑफ ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट। सो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग एंड इट कैन आस्क इन प्रीलिम्स। सो दैट इज सैल फॉरेस्ट फॉल्स अंडर विच कैटेगरी ऑफ द वेजिटेशन। सो इट इज द ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट। सो जस्ट हैव अ लुक फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट फॉरेस्ट दैट इज देखो सेकेंड, ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट इज शोन इन डार्क येलो कलर। सो वेस्ट बंगाल होगा, उड़ीसा के रीजन से छत्तीसगढ़ है, एमपी का ईस्टर्न पार्ट है, एंड सम ट्रिब्यूटरी रीजन और द लाइक तराई सेक्शन मीन्स शिवालिक का जो एरिया आपको यहाँ पे दिख रहा है तो वो भी होगा सिक्किम है, एंड सम मेजर पार्ट ऑफ द आसाम ऑल्सो, आसाम मेघालय एंड नॉर्थ ईस्ट ऑल्सो, एंड ईस्टर्न पार्ट ऑफ द वेस्टर्न घाट ऑल्सो। ठीक है, सो ये रीजन है पूरे सैल फॉरेस्ट रीजन, एंड सैल फॉरेस्ट आपको नीलगिरी वगैरह रीजन में भी दिखेगा, तो ये रीजन आएंगे। सैल एंड शोला आर द डिफरेंट, सो प्लीज शोला भी आप एक बार चेक कर लो। ओके, द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैल फॉरेस्ट इज कंट्रोल्ड बाय द कंडीशंस, टोपोग्राफी एंड जियोलॉजी एंड सॉइल एक्सेट्रा। सो सैल फॉरेस्ट आर मेनली डिस्ट्रीब्यूटेड इन साउथ साउथ ईस्ट एशिया एंड अकरिंग अलोंग द बेस्ट ट्रॉपिकल हिमालय फ्रॉम आसाम टू पंजाब। सो व्हाट आई सेड की जहाँ पे शिवालिक का फुटहिल्स है तो वहां पे भी आपको इनका लोकेशन दिखेगा। ओके, सो दैट इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैल फॉरेस्ट। ओके, सो नेक्स्ट न्यूज इज द घरियाल्स, बिकॉज रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ यूपी हैज रिलीज द घरियाल्स इन द घाघरा रिवर फॉर द कंजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन इन नेचुरल हैबिटेट। सो यू मस्ट हैव टू नो द घाघरा रिवर, सो इफ यू डोंट नो वी विल सी इन द नेक्स्ट स्लाइड्स। सो जस्ट हैव अ लुक व्हाट इज द न्यूज। सो घरियाल्स और ऑल्सो नोन एज द गाविल्स आर द टाइप ऑफ एशियन क्रोकोडाइल डिस्टिंग्विश बाय देयर लॉन्ग एंड देयर स्नाउट विच रिजेंबल्स अ पॉट लाइक उसका होता है। तो जनरली इंडिया में देखो तीन, वैसे तो क्रोकोडाइल के ऐसे तीन टाइप्स होते हैं जनरली, इंडियन घरियाले के विच हैव द सम लॉन्ग टाइप माउथ, एंड नेक्स्ट इज द क्रोकोडाइल एंड नेक्स्ट इज द एलिगेटर। सो उनका प्राइमरी हैबिटेट अगर देखा जाए तो इंडिया में चंबल रिवर में आता है घरियाल्स का। सो दीज आर द घरियाल्स, द लास्ट थर्ड वन इज द घरियाल। सो उनका मेजर लोकेशन है चंबल रिवर एंड सेकेंडरी हैबिटेट ऑल्सो, दैट इज द गंडक रिवर, गिरवा रिवर एंड रामगंगा रिवर ऑल्सो, ठीक है, एंड शोन रिवर ऑल्सो। सो दीज आर द सम अदर रीजन्स फॉर द घरियाल्स। सो नेक्स्ट थिंग इज पॉपुलेशन ऑफ घरियाल आर गुड इंडिकेटर टू क्लीन वॉटर, क्लीन रिवर वॉटर, बिकॉज दे मोस्टली ट्राई टू हैबिटेट इन द क्लीन वॉटर्स। सो वी कैन से जहाँ पे उनका लोकेशन होगा कि वहाँ पे क्लीन वॉटर होगा,
Gharias has another type of crocodile that also includes crocodile, alligator, and camels. So next thing is, it is listed under the Schedule 1 of the Wildlife Protection Act. So it is the most important thing ki uska Wildlife Protection Act mein higher degree of protection hoga and sites ke appendix 1 mein aega. And the most important is IUCN. IUCN mein kya hoga iska? Critically endangered hai under the IUCN red list. Okay. So the conservation efforts mein humko dekhna hai ki conservation efforts iske liye hue ke yes definitely hua hai. Crocodiles have been threatened as their skin is used for the making leather articles. So this led to the near extinction and crocodile in the wild in the 1960s. So 1960s mein inka poaching ya hunting bahut zyada ho raha tha for their skins. Theek hai, uska leather bags ke liye wagera use ho raha tha. So uske liye exactly humne 1975 mein crocodile breeding and conservation program start kiya tha. So remaining population of crocodiles in the natural habitat by the creating breeding centers etc. So usme hum ex situ conservation bhi include kiya tha humne, theek hai? So in situ and ex situ also. So the major threat for the gharials includes gharial refer for the sand banks as suitable for the habitat and wild animal as well as human often destroy their eggs. So next thing is there are three types of the crocodile in India. So first is the mugger, is generally known as a mugger, that is marshy land mein hote ye crocodile. So it is vulnerable in IUCN list. So if the question is about the mugger or marsh crocodile, so it is vulnerable in IUCN red list. So the mugger crocodile in India, most common species, they are not long as saltwater crocodile. Okay, so generally long nahi hote, short hote, but heavy or bulky hote. And their average size is 13 to 14 meter. So they found in the lakes and river throughout the country. So next is the gharial. And it is the critically endangered. Okay, so gharial is the critically endangered in IUCN list. So it is found in the river areas through the reduced from its previous range, etc. So already हमने देखा है कि Chambal River है, then Mahanadi River वगैरह इनके mouth पे आपको gharials दिखेंगे. So Chambal is the main habitat. So next is the saltwater crocodile, and it is least concern. Okay, they are found in the eastern states of Odisha, West Bengal, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Nicobar and Andaman Islands, etc. And saltwater crocodile lives in the mangroves of Bhitarkanika. So ye Bhitarkanika mein majorly inka location hai, Sundarban, Mahanadi, etc. and swampland in Odisha and West Bengal also. Okay, so these are the three types of crocodiles and har ek ka listing alag hai dekho. Okay, to IUCN pe agar koi question aata hai inke listing pe to teeno bhi different hai. So please revise these topics. So next is inke habitat dekhte hai abhi. Chambal River एंड घाघरा रिवर. तो एग्जैक्टली दो मेजर इनके हैबिटेट से लोकेशन से. तो चंबल रिवर कहाँ पे? तो चंबल रिवर ओरिजिनेट एट द सिंगर चौरी पीक इन द नॉर्दर्न स्लोप्स ऑफ द विंध्य माउंटेन. सो इट इज एक्चुअली द ट्रिब्यूटरी ऑफ द यमुना. ठीक है, सो यमुना की यह ट्रिब्यूटरी है. शायद आपको सबको पता होगा, देखो यहाँ पे लोकेटेड है चंबल रिवर एंड विच इज द ट्रिब्यूटरी ऑफ यमुना. तो फर्स्टली हम ये देख रहे हैं एंड इट ज्वाइंस यमुना रिवर इन द इटावा डिस्ट्रिक्ट. तो देखो यूपीएससी ने ऑलवेज ट्राई किया कि ऐसे क्वेश्चन पूछे हैं. लास्ट ईयर ही उन्होंने सोर्सेस पे क्वेश्चन पूछे थे रिवर्स के. सो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है कि सिंगर चौरी पीक इन द नॉर्दर्न स्लोप्स ऑफ द विंध्य. तो विंध्य के नॉर्थ में ये ओरिजिनेट होती है सिंगर चौरी पीक पे. सो ये इंपॉर्टेंट होगा. उसकी ट्रिब्यूटरीज देखो बनास, काली सिंध, पर्वती, ऐसी कुछ उसकी ट्रिब्यूटरीज होगी. दैट इज बनास विच केम फ्रॉम द अरावली. सो अरावली के ईस्ट से आती है. सो ये सबसे मेजर होगी उसमें बनास, देन काली सिंध एंड पर्वती. सो द नेशनल चंबल सैंक्चुरी इज लोकेटेड अलोंग द रिवर चंबल. सो नेशनल चंबल सैंक्चुरी ये इंपॉर्टेंट होगी. सो प्लीज गो थ्रू दिस. एंड इट इज नोन फॉर द क्रिटिकली एंडेंजर्ड घरियाल, द रेड क्राउंड रूफ टर्टल ऑल्सो एंड द एंडेंजर्ड गैंजेस रिवर डॉल्फिन. तो यहाँ पे गैंजेस रिवर डॉल्फिन भी आते चंबल में. तो ये भी देखो आप नेचुरली यहाँ पे फाउंड होते ये तीन स्पीसीज, ये तीन इंपॉर्टेंट स्पीसीज है यहाँ पे चंबल रिवर पे. तो नेक्स्ट इज दैट इज घाघरा रिवर. सो इसका इंपॉर्टेंस पता होगा कि ये डायरेक्टली गंगा की ट्रिब्यूटरी है एंड इट्स सोर्स इज नियर गुरला मंदाता पीक मानस सरोवर तिब्बत. ओके, सो ये आउटसाइड इंडिया ओरिजिनेट होती है. दैट इज गुरला मंदाता पीक साउथ ऑफ मानस सरोवर इन तिब्बत. ओके, सो ये आपको याद रखना है. इट इज ऑल्सो नोन एज द कर्णाली इन वेस्टर्न नेपाल. तो इसपे ऑलरेडी यूपीएससी का क्वेश्चन आके गया. इट इज नोन एज द कर्णाली इन द वेस्टर्न नेपाल एंड इट्स इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी आर द सरदा, शरजू. दैट इज अयोध्या इज लोकेटेड ऑन द बैंक ऑफ द शरजू
and the Rapti River also is the tributary for the Ghagra. So Ghagra joins the Ganga exactly near the Chapra in Bihar. So Bihar mein ye join karti hai at the Chapra. So Chapra ke aaspaas ye join karti hai Ghagra to Ganga. Okay. So the next thing is the river bed is sandy something and bend. So ye geographical angle se kuch aur points hai. So you have to go through this. And next is I think it is most important कि आपको location अगर mapping के through आप करते हो तो ये बहुत beneficial होगा. देखो चंबल river यहाँ पे and this is the घाघरा river. So ये major habitat हो गए घरियाल्स हो गए या different alligators हो गए या crocodiles के लिए. ठीक है. So and other is the Sundarban region also. So next news is energy transition index. So the recently World Economic Forum WEF ये launch करता है energy transition index. So it has released the annual ranking of the global energy transition index and India ke liye achhi baat hai ki India ne ye ranking mein improve kiya hai. So this ranking is given on the basis of the some system performance imperatives. So that is first is the security and access, next is the environmental sustainability, third is the economic growth and development. So on these three basis ya three जो परफॉर्मेंस इंडेक्स है तो इस बेसिस पे ये एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स काउंट किया जाता है. सो द इंडेक्स ऑलमोस्ट 115 इकोनॉमीज ऑन द करंट परफॉर्मेंस. तो जनरली 115 इकोनॉमीज का होता है जनरली या कंट्रीज पे होता है ये 115 कंट्रीज इसमें करते. तो ओनली 11 आउट ऑफ हैव मेड स्टेडी इंप्रूवमेंट इन एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स फॉर सिंस 15. तो हार्डली कोई बहुत ही लेस कंट्रीज है कि जो इसमें इंप्रूव करते हैं. सो अदर भी फैक्टर है यहाँ पे कि जैसे ट्रांजिशन रेडीनेस एनेबलिंग डायमेंशन एनर्जी सिस्टम स्ट्रक्चर है कैपिटल इन एंड इन्वेस्टमेंट. सो अदर फैक्टर्स आर ऑल्सो सब फैक्टर्स है इसके बट दीज थ्री आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट. सो प्लीज गो थ्रू दिस. मे बी ये यूपीएससी में प्रीलिम्स में पूछ सकते कि उनके सिस्टम परफॉर्मेंस इंपेरेटिव कौन से. विच ऑफ द फॉलोइंग आर द सिस्टम परफॉर्मेंस इंपेरेटिव फॉर द एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स. सो प्लीज गो थ्रू दिस. एंड देन नेक्स्ट इज अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट अभी ये कुछ रैंकिंग्स है कि स्वीडन ने टॉप किए यहाँ पे 74.2% फर्स्ट रैंकिंग है एंड सम ऑफ द 10 यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया है. तो मोस्टली यहाँ पे ज्यादातर यूरोप के कंट्रीज आपको दिख रही है. यहाँ पे चाइना 78 पोजिशन पे है. सो बिकॉज प्रॉब्लम ऑफ एयर पोल्यूशन हैव रिजल्टेड इन पॉलिसीज टू कंट्रोल. सो इसलिए इनका थोड़ा सा रैंकिंग कम हुआ है. एंड इंडिया के लिए अच्छी बात है कि इंडिया का रैंक ये चाइना से भी ऊपर है. दैट इज इंडिया हैज मूव्ड अप two position to rank 74th. So with the improvements in all three dimensions, so jo bhi tino bhi dimensions hai to usme humne tino mein bhi improvement kiya hai. That is economic development and growth, energy access and security, environmental sustainability. So ye tino bhi angle mein humne improve kiya hai. Okay, so for India, gains have come from the government mandate renewable energy expansion program to add 275 gigawatt by 2027. तो हमने ये रिसेंटली कुछ टारगेट्स रखे तो उसमें इस वजह से यहाँ पे हमको जो रैंकिंग है वो इम्प्रूव हुआ है. सो इंडिया एलईडी बल्ब पे अगर अभी वहाँ पे कुछ उसके रिलेटेड प्रोग्राम्स है. सो प्लीज गो थ्रू दिस प्रोग्राम्स की जो हमारे ये रैंकिंग्स इंक्रीज हुए हैं. ठीक है. तो अब भी इंडिया का रैंक कितना होगा 74th रैंक है इंडिया. ओके. सो नेक्स्ट इज नेक्स्ट न्यूज इज सुहारी खोवार पेंटिंग. सो इसको रिसेंटली जीआई टैग मिला है. वैसे तो दो चीजें यहाँ पे देखो झारखंड सोहारी खोवार पेंटिंग एंड तेलंगाना स्टेलिया रुमाल. सो विच वॉज रिसेंटली गिवन अ ज्योग्राफिकल इंडिकेशन. इन लास्ट लेक्चर हमने देखा था कोविल पट्टी ऐसे कुछ रीजन्स है तो वहां पे सम ऑफ द उनके जैसे कुछ कैंडीज टाइप होते या चिक्कीज टाइप होते तो उनको भी जीआई टैग दिया था. तो हमारे लास्ट लेक्चर में पार्ट वन में वो कवर्ड है. सो प्लीज गो थ्रू दिस कि जितने भी एंड इवन टेलीग्राम पे हमने जितने भी 2019 and 20 में जितने भी रिसेंटली जीआई टैग मिले तो उसका एंटायर लिस्ट प्रोवाइड किए. ठीक है. तो प्लीज गो थ्रू दैट लिस्ट. सो रिसेंटली अभी देखो ये मंथ में झारखंड सोहारी खोवार पेंटिंग एंड तेलंगाना तेलिया रुमाल हैव गिवन द ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जीआई टैग. सो इट इज द ट्रेडिशनल एंड रिचुअलिस्टिक म्यूरल आर्ट है and it is the piece of artwork painted or applied directly on the wall, ceiling and other permanent surfaces. ठीक है. सो देखते हैं जनरली देखो यहाँ पे आपको दिखेगा कि ऐसे ये आर्ट्स यहाँ पे किए जाते हैं. इवन दो इनका जो बिरसा मुंडा पोर्ट एयरपोर्ट है तो यहाँ पे भी इन्होंने लोकेट किया झारखंड में. सो यहाँ पे भी देखो यहाँ पे प्रोवाइड किया वैसे कि उनके एयरपोर्ट पे भी ये
सिमिलरली पेंटिंग्स आपको दिख जाएंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट इज द नेक्स्ट थर्ड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि यहाँ पे देखो सेम ये पेंटिंग्स आपको दिख रहे, सो दैट इज द सोहारी एंड खोवार आर कॉमनली सीन एज मड हाउसेस ऑफ वेरियस टाइप्स इन हजारीबाग सच एज मुंडा संथाल अगरिया गंजू कुर्मी एंड जारावती। सो इतने सारे ट्राइब्स है कि उनके जो मड हाउसेस वगैरह होते हैं तो वहां पे जनरली ये सिमिलर टाइप ऑफ द पेंटिंग वो कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है, या पेंटिंग ड्रॉ करता है। तो ऐसे पेंटिंग कौन से ट्राइब के लिए है, या सोहारी खोवार जो जिसको पेंटिंग का जीआई टैग मिला है, सो ये रीजन बहुत इंपॉर्टेंट होगा हजारीबाग रीजन। सो इट इज द पार्ट ऑफ रांची प्लाटू। तो रांची प्लाटू के दो पार्ट हो गए, नॉर्दर्न पार्ट कौन सा होगा, यस डेफिनेटली जनरली उसका हजारीबाग एक रीजन आएगा एंड सदर्न पार्ट इज रांची। सो छोटा नागपुर के दो पार्ट है, नॉर्दर्न पार्ट इज द हजारीबाग एंड सदर्न पार्ट इज रांची प्लाटू। सो उसपे ये जो ट्राइब्स है तो जनरली ये उसपे ड्रॉ करते हैं, सेम। सो नेक्स्ट इज द तेलिया रुमाल हैंडलूम्स। सो तेलिया रुमाल क्लॉथ इन वॉज इंट्रिक्ट हैंडमेड वर्थ विद द कॉटन लूम्स डिस्प्लेइंग वराइटी ऑफ डिजाइन एंड एक्सेट्रा होते हैं, बट ये न्यूज में क्यों था, सो जनरली देखो इसको भी सेम जीआई टैग मिला है। सो इट इज एन आर्ट ऑफ द इकट ट्रेडिशन। तो इकट ट्रेडिशन क्या है हम देखते बाद में। सो इज इट यूजिंग नेचुरल वेजिटेबल डाइज, सो नेचुरल कलर यहाँ पे यूज किया जाता है, ये सेम जो वेवन क्लॉथ है तो उसपे जनरली यूज किया जाता है। सो इकट इज डाइंग टेक्निक यूज टू पैटर्न टेक्सटाइल्स, ओके। सो ये सेम है तेलिया रुमाल हैंडलूम। सो तेलिया रुमाल हैंडलूम ये कौन से स्टेट का है कि जिसको मिला ये जीआई टैग, सो इट इज ऑफ तेलंगाना। सो सिंपल याद रखने के लिए तेलिया मीन्स तेलंगाना, ठीक है, तो उतना वैसे आप याद रख सकते हो। सो नेक्स्ट इज द रुमाल वेयर वॉन अ व्हील ऑफ सो प्रिंसेस एट द, मतलब ये कुछ हिस्टोरिक बैकग्राउंड भी है, अरब टाइम से भी ये चलते आ रहा है, तो स्पेसिफिक फंक्शंस के लिए ये जनरली वेव करते हैं या वेयर करते हैं उसको। तो सेम एक्सपोर्ट भी होता था अर्लियर टाइम्स का, इसका पर्शियन गल्फ मिडल ईस्ट एडन ईस्ट अफ्रीका सिंगापुर बर्मा, तो यहाँ पे भी इसको एक्सपोर्ट किया जाता था। सो इट हैज द इम्पोर्टेंस। सो देखो इकात ये जो इकात हमने यहाँ पे मेंशन किया था, इकात ट्रेडिशन क्या होता है, सो जनरली ऐसे वेविंग का एक वुडन उनका एक स्ट्रक्चर होता है, या जैसे वुडन टाइप में होता है, तो उसका एग्जैक्टली नॉमिनिक्लेचर देखते हैं हम। कैट इज एन इंडोनेशियन लैंग्वेज वर्ड, सो मोस्टली इंडोनेशियन लैंग्वेज वर्ड ये, जावानीज लैंग्वेज है। तो इंडोनेशियन लैंग्वेज वर्ड डिपेंडिंग ऑन द कंटेक्स्ट कैन बी नाउन्स थ्रेड एक्सेट्रा होते उसका नाम वगैरह एंड टाई टू बाइंड ऐसे उसके मीनिंग होते हैं। सो दस द नेम फिनिश्ड इकात वुवन फैब्रिक ओरिजिनेटेड्स इट ओरिजिनेट्स फ्रॉम द टैली थ्रेड एंड इकात टाइड, सो एग्जैक्टली इसका नाम होता है इकात। So it literally means the tie and the Malay language it means to bind, okay? So generally Javanese या Malayan language में आता है, तो बस उतना आपको याद रखना। And most important देखो the characteristic of Ikat textile is an apparent blurriness होता है इसमें to the design, and the blurriness is result of the extreme difficulty in the weaver has lining up the dyed yarns so that the pattern comes out perfect in finished cloth. So इसका blurriness एक feature होता है, नॉट द शार्पनेस ऐसे कुछ अलग से ट्विस्ट करके एग्जाम में पूछ सकते, तो इसका ब्लरीनेस एक अलग फीचर है उसका, ओके, सो प्लीज रिमेम्बर दैट। नेक्स्ट इज जियोलॉजिकल इंडिकेशंस, अभी ये क्या होते हैं, तो जनरली अभी तक हमने बहुत में एक 4 to 5 जियोलॉजिकल इंडिकेशंस मिले हैं, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो देखो GI इज एन इंडिकेशन यूज टू आइडेंटिफाई गुड्स हैविंग स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स ओरिजिनेट फ्रॉम अ डेफिनेट ज्योग्राफिकल टेरिटरी, एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल टेरिटरी है तो वहां से ये उसका एग्जिस्टेंस होता है या उसकी एक आइडेंटिटी वहां पे मिल जाती है उसको। सो द ज्योग्राफिकल इंडिकेशन ऑफ गुड्स रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट 1999 सीक्स टू प्रोवाइड फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ एंड बेटर प्रोटेक्शन ऑफ ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रिलेटिंग टू गुड्स इन इंडिया। सो द एक्ट इज एडमिनिस्ट्रेटेड बाय द कंट्रोलर जनरल ऑफ पेटेंट्स एंड डिजाइन एंड ट्रेडमार्क्स हु इज द रजिस्ट्रर of geographical indication. So the geographical indication registry is located at Chennai. So just remember that geographical indication registry is located at the Chennai. So the registration of geographical indication is valid for a 10-year period. So that is the most important thing. कि ये भी प्रीलिम में पूछ सकते हैं कि कितने ईयर के लिए geographical indication valid होता है. So it is valid for 10 years. So after 10 years you have to renew that.
ठीक है, सो रिन्यू कर सकते हो आप एंड इसको आप एक्सटेंड भी कर सकते हो इफ यू डोंट रिन्यू, सो कोई और सेम प्रोडक्ट के लिए उसको जीआई इंडिकेशन के लिए अप्लाई कर सकता है. एंड इट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ WTO's TRIPS, मीन्स ट्रेड रिलेटेड एस्पेक्ट ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स. तो उसके कुछ आर्टिकल से देखो यहाँ पे दिया है. सो TRIPS 1994 की बात है, आर्टिकल 22 आता है उसका. सो उसमें अकॉर्डिंग भी कुछ डेफिनेशन दिया है, सो प्लीज गो थ्रू दिस डेफिनेशन. ओके, सो आई थिंक इट इज सफिशियंट फॉर द ज्योग्राफिकल इंडिकेशन. तो यही एस्पेक्ट में ज्यादातर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है. सो नेक्स्ट, सिमिलरली एक न्यूज थी कि इन द वेक ऑफ COVID-19 टोडा ट्राइब्स, शायद आपको पता होगा कि टोडा ट्राइब्स मोस्टली नीलगिरी वगैरह रीजन में मिलते हैं. तो टोडा आर्टिशियंस फ्रॉम द नीलगिरीज हैव कम फॉरवर्ड टू यूज देयर ट्रेडिशनल स्किल्स इन मेकिंग फेस मास्क टू हेल्प पीपल वार्ड ऑफ द इन्फेक्शन एंड ऑल्सो प्रोवाइड टोडाज विद लाइवलीहुड. सो टोडा खुद के लिए रहेंगे या अदर पीपल्स के लिए रहेंगे जो उसके सराउंडिंग में रहते हैं नीलगिरीज के, तो उनके लिए फेस मास्क बना ली थी सेम उनके टोडा एम्ब्रॉयडरी के टाइप में. जो आर्टिशन है तो वो प्रोड्यूस करना चाहते थे, तो उसलिए ये न्यूज में था. बट इसको जेटेक पहले ही मिला है, नॉट राइट नाउ, तो ये पहले ही मिला है उनको. सो बस ये न्यूज में था, इसलिए याद रखो COVID-19 की वजह से जो मास्क बनाने वाले थे तो सेम टोडा एम्ब्रॉयडरी, प्लीज रिमेम्बर दैट. सो टोडा ट्राइब्स आर पास्टोरल ट्राइब्स इन नीलगिरी हिल्स सदर्न इंडिया. सदर्न जहाँ पे नीलगिरी मतलब वेस्टर्न घाट एंड ईस्टर्न घाट जहाँ पे मर्ज होते हैं दैट रीजन. एंड टोडा लैंग्वेज इज द्रविडियन बट मोस्ट अनयूजुअल एंड डिफरेंट होती है, अलग अलग इनकी द्रविडियन फैमिली से, बट इट इज द द्रविडियन. सो दे लिव इन द सेटलमेंट्स, सेवन स्मॉल थैचेड हाउस वगैरह होते हैं. एंड ट्रेडिशनली ट्रेड डेयरी प्रोडक्ट्स मोस्टली होते हैं या केन बाम्बू आर्टिकल्स एक्सेट्रा, इस पे डिपेंड होते हैं. सो इन टोडा लैंग्वेज इट इज कॉल्ड एज पोहोर. ठीक है, सो टोडा एम्ब्रॉयडरी को क्या बोलते हैं वो जनरली उनके लैंग्वेज में पोहोर. सो द टोडा ड्रेस डिस्टिंक शॉल्स होती है एंड विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज कुटुकुली. ठीक है, सो इनको जनरली जो शॉल्स बनाते हैं यही सेम पैटर्न में टोडा एम्ब्रॉयडरी पैटर्न में, सो उसको पुटुकली भी कहा जाता है. ठीक है, सो नेक्स्ट इज द एम्ब्रॉयडरी इज डन बाय टोडा वुमेन एंड हैज डिस्टिंक्टिव रेड एंड ब्लैक. जनरली रेड एंड ब्लैक में आपको यहाँ पे डायग्राम्स दिख रही है कि रेड कलर भी है ब्लैक कलर भी है. ऑन द व्हाइट एक सिंगल यहाँ पे क्लॉथ होगा तो उसपे ये रेड एंड व्हाइट में एम्ब्रॉयडरीज वर्क करते हैं. एंड ओकेजनली ब्लू भी होते हैं इसमें कभी कभी, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि जहाँ पे अलग कुछ शॉल्स वगैरह होगी तो यहाँ पे ब्लू कलर भी यूज किया उन्होंने. ठीक है, एंड थ्रेड वर्क इन ज्योमेट्रिक डिजाइन, तो जनरली ज्योमेट्रिक डिजाइन होता है एंड अनब्लिच्ड व्हाइट कॉटन फैब्रिक पे ये जनरली वर्क करता है. ओके, एंड इट हैज द जीआई टैग. यस यस, इट ऑलरेडी हैड द जीआई टैग. सो ये न्यूज में था इसलिए प्लीज गो थ्रू दिस टोडा एम्ब्रॉयडरी. सो नेक्स्ट न्यूज इज मैसिव रिवैम्प ऑफ फॉरेस्ट मिनिस्ट्री यूनिट्स. सो जनरली क्या हो रहा है कि देर आर डिफरेंट we can say ki there are different organizations or the authorities in forest under the Ministry of Forest, Environment and Climate Change. So we have to restructuring plan to merge this overall merging of the 10 regional offices of the Ministry of Environment, Forest and Climate Change and 19 centers also. So yahan pe usi regarding discussion chal raha hai, abhi tak koi decision final hua nahi hai. So we are just planning to merge some offices and centers. So ये इसकी वजह से exactly क्या होगा वगैरह तो वो आगे की बात है. बट जनरली देखो इस पे मोस्टली थोड़ा सा मेन एंगल से अगर क्वेश्चन होगा तो देर इज नो डाउट कि रिकॉग्निशन विल रिजल्ट इन लॉस ऑफ इंडिपेंडेंस. की जितने भी अलग अलग NTCA बॉडी है या फिर जितने भी वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो है, सेंट्रल जू अथॉरिटी, तो उनका एक इंडिपेंडेंस खत्म हो जाएगा बिकॉज ये मर्ज होगी तो इनका इंटरडिपेंडेंस यूज हो जाएगा. यहाँ पे इंटरडिपेंडेंस ऑलरेडी होगा. ठीक है, तो प्रेशर कैन बी एक्सर्टेड ऑफिशियल टू अकॉर्ड क्लियरेंस फॉर एनवायरमेंटल एंड डिजास्टर्स प्रोजेक्ट. ठीक है, सो ऐसे हो सकता है. सो सेम द हिंदू में न्यूज थी, तो प्लीज ये थोड़े से अथॉरिटीज वगैरह देख लो एक बार, उनके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट होगा. एंड द मर्जिंग ऑफ डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन वुड हेल्प इन बेटर कोऑर्डिनेशन इन द सैंक्शनिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन ऑफ वेरियस स्कीम्स. सो ये स्कीम्स इंप्लीमेंट करने के लिए एक पॉजिटिव पॉइंट भी होगा कि इजिली स्कीम्स इंप्लीमेंट हो जाएगी अगर हर एक का कोऑर्डिनेशन होगा एंड इंटरेक्शन होगा तो. बट ऑन अदर हैंड इंडिपेंडेंस उनका लॉस हो सकता है. सो ये सिंपल न्यूज थी एक, तो ज्यादा हम उस पर एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है. सो नेक्स्ट न्यूज इज मॉनसून विल अराइव ऑन June 5 सेज IMD. ठीक है, तो जनरली केरला को बेस पकड़ा है यहाँ पे कि जनरली केरला में 1st of June को मॉनसून का अराइवल होता है बट ओनली 4 to 5 days यहाँ पे एक्सटेंड हो सकता है, तो ऐसे IMD ने कहा है. सो उसका थोड़ा सा अराइवल के लिए 5th of June
कि उन्होंने डिले टाइम बताया, थोड़ा सा एक स्लाइट डिले टाइप बताया यहाँ पे, सो उसके रिलेटेड ये न्यूज थी। तो ठीक है, तो स्काईमेट के थ्रू ये न्यूज आती है, सॉरी स्काईमेट के थ्रू ये ऑब्जर्वेशन होता है, अ प्राइवेट फोरकास्टर इसका कौन होता है, तो स्काईमेट होता है, तो बस उतना याद रखना। एंड नेक्स्ट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वो देखते हैं कि स्काईमेट क्या है। तो स्काईमेट फोरकास्टर, स्काईमेट इज अ प्राइवेट फोरकास्टर, याद रखो, नॉट गवर्नमेंट वन। सो इट इज द प्राइवेट फोरकास्टर, एक्सपेक्ट द मॉनसून टू अराइव अर्लियर, एंड स्काईमेट हैज फोरकास्ट May 28 एज द डेट ऑफ अराइवल मॉनसून। सो SkyMet has argued that the cyclone in the Bay of Bengal will not hamper the routine progress and the monsoon, instead of early onset monsoon in the Andaman Nicobar, will bring the monsoon early over the Kerala. Okay, so the summer temperature in North India वगैरह यहाँ पे उसके factors consider कैसे होते हैं, तो उसका temperature exactly कैसे North India में वो important होगा, ITCZ का exactly arrival होता है या नहीं होता है, ये सब factors हो गए उसमें। एंड नेक्स्ट होगा कि फॉर एग्जाम्पल बिलो नॉर्मल समर टेम्परेचर इन नॉर्दर्न इंडिया प्रिवेलिंग रेनफॉल फ्रॉम द वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, सो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस इज द अनदर की फैक्टर, ये भी एक इम्पॉर्टेंट होगा, या उसको हम बोल सकते हैं कि STWJ, दैट इज सब ट्रॉपिकल वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम, उसका रिमूवल होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो वो हम आगे देखेंगे एग्जैक्टली और क्या है। सो नेक्स्ट इज द डेवलपिंग साइक्लोन्स इन द बे ऑफ बंगाल, सो IMD हैज ऑल्सो कंसिडर्ड द इन्फ्लुएंस ऑफ डेवलपिंग साइक्लोन्स इन द बे ऑफ बंगाल। So IMD that storms in Bay of Bengal is likely to grow into cyclones and advent monsoon into the Andaman and Nicobar Island. So it pulls some of the monsoon winds into the Andaman. So यहाँ पे generally cyclonic condition वगैरह general smallly form हो सकते हैं, ऐसे general दिया यहाँ पे, but arrival के लिए ये क्या होगा, pushing factor होगा। After the arrival of arrival on Andaman Nicobar Island, the monsoon typically takes 10 to 11 days to reach the Kerala coast. So, jab hoga tab generally firstly arrival kahan pe hota hai, to Andaman Nicobar pe, and retreat bhi last mein kahan pe hota hai, to Andaman Nicobar se. So, ek Andaman Nicobar agar hum base pakadte hai, to it generally after Andaman Nicobar 10 days ke baad Kerala mein arrival hona chahiye. Theek hai, to dekho STWJ ka impact bol rahe hai. So, in winter dekho yahan pe STWJ ka present hota hai, that is subtropical westerly jet. और ये हाई अल्टीट्यूड्स कुछ विंड्स फ्लो होती है यहाँ पे, सो विंटर में ये एंटायरली सदर्न हिमालय या ओवर द नॉर्थ इंडिया यहाँ पे बिलोंग करते हैं, एंड इट इज द हाई प्रेशर, इट मेंटेन द हाई प्रेशर बिकॉज इट इज द कोल्ड वन, बिकॉज हायर अल्टीट्यूड पे फ्लो होते हैं, तो इसलिए ये कोल्ड होते थोड़े से, दे मेंटेन द हाई प्रेशर। सो मैकेनिज्म ऑफ मानसून ऑलरेडी हम देखते हैं, मतलब उसके बारे में और भी देखेंगे थोड़ा सा, बट अगर ये STWJ प्रेजेंट है विंटर में, सो इट्स ओके बिकॉज यहाँ पे हाई प्रेशर मेंटेन होता है, बट जब समर आता है जनरली अप्रैल में या जून होगा, तो यहाँ पे रिट्रीटिंग या नॉर्थवर्ड पुश ऑफ STWJ इज मैंडेटरी, बिकॉज ये जब नॉर्थ को पुश हो गए या नॉर्थ की तरफ जब फ्लो हो गए, तब क्या होगा, इंडिया में लो प्रेशर बिल्टअप होना स्टार्ट होगा, और जब इंडिया में यहाँ पे मतलब नॉर्दर्न रीजन, तिबेट वगैरह रीजन से, तो यहाँ पे जब लो प्रेशर बनेगा, so it will attract the monsoon toward India, but STWJ का यहाँ पे presence होगा, so that यहाँ पे एक तो monsoon में break हो सकता है या फिर monsoon delay होगा, so it is the mechanism of monsoon, यहाँ पे कुछ mechanism दिया है कि shift in position of ITCZ, high pressure over the Madagascar, so these are the some, so please go through this because it is a geographical factor, so देखो generally केरला में baseline आपको दिख रहा है यहाँ पे कि generally 1st of June को rainfall आता है, एंड अगर आप देखते हो कि अंदमान निकोबार में तो 20th मई यहाँ पे दिया है, तो एग्जैक्टली उसके 10 टू 11 डेज के बाद आपको केरला में दिखेगा, तो सबसे पहले मानसून जो हिट होता है तो वो कहाँ पे होगा, अंदमान निकोबार, उसके बाद फिर फर्स्ट इंडियन पेनिनसुलर में अगर देखोगे पेनिनसुलर प्लाटू में, तो इट इज केरला 1st of June, एंड एग्जैक्ट एट द सेम टाइम मेघालय में भी एक्सपेक्टेड होता है, सो 1st June को मेघालय होगा या केरला, दोनों पे भी हिट होने के चांसेस होते हैं, सो नॉट नेसेसरी कि होगा ही, दो तीन दिन आगे पीछे वही एग्जैक्टली उसके फोरकास्टिंग पे होगा, बट केरला एंड मेघालय ये 1st of June को एक्सपेक्टेड होता है, सो आफ्टर दैट ये इंडिया में एग्जैक्टली स्प्रेड होता है इन अ फ्यू टाइम। ओके, सो नेक्स्ट न्यूज इज स्टडी फाइंड्स दैट हीट वेव्स लाइक कंडीशन इन कार्स। ठीक है, तो सिंपल न्यूज है ऐसे कि जनरल कार्स में जो टेम्परेचर होता है, द एम्बियंट टेम्परेचर इनसाइड द कार कुड शूट अप टू एज मच एज 65 degrees Celsius, एंड इट इंक्लूड conditions akin to a heat stroke, and says a study that measure temperature and relative humidity level. So generally temperature increase होगा, ऐसे ही यहाँ पे background है, बाकी इतना कुछ नहीं, general cars का कुछ example दिया है कि cars में अगर आप NCERTs वगैरह पढ़ते हो, तो देखो car का एक example इसलिए दिया कि global warming effect क्या होता है, exactly वहाँ पे show किया है,
इफ यू रीड दैट सो आपको एंटायरली समझ जाएगा क्या, ठीक है. सो देयर हैज बीन परसेप्टिबल ग्लोबल वार्मिंग ट्रेंड. सो 19 में अगर आप देखते हो तो सेवेंथ वार्मेस्ट ईयर फॉर इंडिया सिंस द रिकॉर्ड कीपिंग कमेंस्ड इन 1901. ठीक है, मीन्स 1901 से अगर आप देखोगे तो 19 इज द सेवेंथ वार्मेस्ट ईयर ऑलमोस्ट 100 या 120 ईयर्स में अगर देखोगे आप तो इट इज द सेवेंथ वार्मेस्ट ईयर, दैट इज 19. एंड द एनुअल मीन सरफेस एयर टेम्परेचर एवरेज ओवर इंडिया इज 0.36 डिग्री सेल्सियस अबव एवरेज. तो एवरेज से ये ज्यादा है. ओके, द हाइएस्ट वार्मिंग ऑब्जर्व ओवर इंडिया इज ड्यूरिंग 16. तो सबसे ज्यादा टेम्परेचर जो था so that is highest warming observed, so that is in, that was in 16. ठीक है, so it is recorded temperature was 0.71 degree celsius. तो ये 0.71 degree celsius average से ज्यादा था. so that's why यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको कि 16 ये आपको याद रखना है, but जितने भी ज्यादा है तो उसमें से 7th था 19 का year. ठीक है, तो उतना याद रखो बस. And next is according to the WMO, WMO, the rise in global mean surface temperature during 19, January to October, kuch data liya yahan pe. So it is plus 1.10 degree Celsius. Okay, so it is for the WMO and world ke liye ho gayi, okay. So global mean surface temperature related kuch aur bhi data hai. So yahan pe provide kiya hai, uski history exactly kya hai, ye kitna trend uska change hua hai, ya since 1818 up to 1940, kaise टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है, 0.2 से ही इंक्रीज हुआ था, बट बाद में ये कंसिस्टेंटली इंक्रीज हो रहा है 0.41, 0.7. यहाँ पे अगर आप देखते हो तो 1980 टू 2010 तो 0.36 अबव एवरेज हो रहा है. सो यहाँ पे 16 में देखो सबसे हाईएस्ट था, दैट इज 0.71 डिग्री सेल्सियस एंड इट इज द हाईएस्ट वार्मिंग ऑब्जर्व ओवर इंडिया इन 2016. सो 18 में देखा जाए तो 41 था, 17 में देखोगे तो 0.55 डिग्री सेल्सियस था. सो सेम यहाँ पे वही देखना है आपको कि इम्पोर्टेंट क्या है. देखो तो 19 में 0.36 से ज्यादा था, मतलब एवरेज से. उसके पहले अगर देखोगे तो 17 में 0.55, 18 में 0.41 एंड 16 में 0.71, जो कि सबसे ज्यादा है. तो उतना बस याद रखो. तो ऑलमोस्ट 7 ईयर से उन्होंने ऐसे कुछ काउंट किया वहां पे. एंड दिस वन इज द डिफरेंट, लास्ट पॉइंट इज द डिफरेंट, प्लस 1.10 डिग्री सेल्सियस, ये जनवरी टू अक्टूबर का एवरेज है यहाँ पे. सो नेक्स्ट न्यूज इज रिवर नीला. सो रिसेंटली क्या हुआ है कि अ वेबिनार एक्सप्लोरिंग रिवर नीला वाज ऑर्गेनाइज्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म. सो देखो अपना देश, अ वेबिनार ऑन एक्सप्लोरिंग नीला रिवर नीला. सो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म में ऑर्गेनाइज किया था देखो अपना देश अ वेबिनार ऑन एक्सप्लोरिंग रिवर नीला. सो रिवर नीला इज ऑल्सो नोन एज अ भरतपुजा और पुनानी रिवर. सो ये केरला में इंपॉर्टेंट रिवर है and it is the second largest river hogi yahan pe. so it is most important river. so yaad rakhna aapko Bharatpuzha river. so uska origin kahan pe dekho, Amaravanthi Puzha originated from Thirumuthi hills, Annamalai hills in Tamil Nadu and joins the Kalaputti Puzha at Parali in Palakkad. so it forms the Neela. theek hai, so generally Thirumuthi hills and second is the Annamalai hills. तो जनरली अन्नामलाई हिल्स भी अगर हम कंसिडर करते हैं सो इट इज फाइन कि यहाँ पे इसका ओरिजिन है एंड विच इज ऑल्सो नोन एज नीला. ठीक है, तो भरतपुजा रिवर या पुनानी होगा या नीला. सो ऑल थ्री आर द सेम वन, उनके सिनोनिम्स ही है. ठीक है, इट ड्रेन्स इन केरला एंड तमिलनाडु. तो ये कौन से दो स्टेट से फ्लो होती है भरतपुजा या नीला. सो इट फ्लोज मेजरली इन द केरला बट इट्स ओरिजिन और सोर्स इन द तमिलनाडु. ओके, सो मालापुजा डैम इज द लार्जेस्ट अमंग द रिजर्वायर बिल्ट अक्रॉस द भरतपुजा. तो उसपे एक इंपॉर्टेंट डैम कौन सा है, मालापुजा डैम. तो मे बी ये क्वेश्चन आ सकता है बिकॉज लास्ट टाइम भी सेम सिमिलरली क्वेश्चन पूछे है कि जो न्यूज में था उसके रिलेटेड क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे उन्होंने. छोटा भी डैम होगा तभी भी यूपीएससी ट्राई करेंगे इसे पूछने के लिए. सो मालापुजा डैम ये भरतपुजा पे आएगा. इट फ्लोज इन द पलक्कड़ गैप ऑल्सो, द सेम रिवर फ्लोज थ्रू द पलक्कड़ गैप. पलक्कड़ गैप्स विच डिवाइड्स, दैट मीन्स द पाल गैट एंड विच डिवाइड्स एग्जैक्टली नॉर्थ में उसका नीलगिरी आएगा एंड साउथ में अन्नामलाई. तो इनको डिवाइडिंग या गैप इनके बीच में कौन सा है, दैट इज द पलक्कड़ गैप और ऑल्सो नोन एज पालघाट गैप. ओके, सो नेक्स्ट इज द ड्रेन्स इन टू द अरेबियन सी. यस डेफिनेटली इट इज द वेस्ट फ्लोइंग रिवर, सो इट ड्रेन्स इन द अरेबियन सी. ओके, सो मेन ट्रिब्यूटरीज के कौन से, कनांधी पूजा, कलाथी पूजा, गायत्री पूजा एंड थुत्ता पूजा. So these are the some tributaries of the Neela या फिर Bharatpuzha river. Okay,
सो देखो यहाँ पे भरत पूजा के कुछ नाम है यहाँ पे, जनरली लेंथ भी दिया है इसका, दैट इज 209 किलोमीटर इसका फ्लो है जनरली, एंड इट इज द सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर इन केरला आफ्टर पेरियार. सो पेरियार इज 250 किलोमीटर लॉन्ग, एंड उसमें से उसका 41 किलोमीटर कहाँ पे है, तो यस दैट इज इन तमिलनाडु. ठीक है, तो उतना याद रखो कि ये सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर है केरला की, तो दैट इज 209 किलोमीटर. ओके, एंड पेरियार इज द लॉन्गेस्ट वन, दैट इज द 250 किलोमीटर. ओके, सो नीला हैज ग्रूम द कल्चर एंड लाइफ ऑफ साउथ मलबार पार्ट ऑफ केरला. सो मलबार के एक इंपॉर्टेंट पार्ट में ये फ्लो होती है, एंड इट इज ऑल्सो रेफर्ड एज द पेरार इन एंशियंट स्क्रिप्ट. ठीक है, तो पेरार ये भी एंशियंट स्क्रिप्ट में इसका नाम है. सो रिवर भरतपुदा इज एन इंटरस्टेट रिवर लाइफलाइन वाटर सोर्स फॉर अ पॉपुलेशन रिसाइडिंग फोर एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट, दैट इज मल्लापुरम, थ्रिसूर, पलक्कड़ एंड सम तमिलनाडु के भी इसमें डिस्ट्रिक्ट आएंगे, दैट इज कोयम्बतूर एंड त्रिपुर. ठीक है, सो इनके लिए ये लाइफ लाइन है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है. देखो यहाँ पे शॉर्ट एक मैप प्रोवाइड किया गया है, दैट इज द देखो अलियार, अन्नामलाई, कोडुम्बू, पलक्कड़, तो यहाँ पे ओट्टापलम एक है, तो ये एग्जैक्टली पोन्नई में जाके एंड होती है, या इसका माउथ पोन्नई के पास है जहाँ पे अरेबियन सी को जाके ये मर्ज होती है. ओके, सो दिस इज द इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट द भरतपुजा रिवर. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज, नेक्स्ट न्यूज इज ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट. सो इट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट, एंड इट इज दिस रिपोर्ट इज रिलीज बाय द FAO, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा. सो FRA हैज एग्जामिन्ड द स्टेटस एंड ट्रेंड्स इन द 16 फॉरेस्ट रिलेटेड टू द वेरिएबल 236 कंट्रीज में 1992 टू 2020. तो जनरली देखो 30 ईयर्स का उन्होंने कुछ ऑब्जर्वेशन किया है, एंड उसके रिपोर्ट्स के कुछ की पॉइंट्स रहते हैं. अकॉर्डिंग टू रिसेंट रिपोर्ट, अफ्रीका हैड द लार्जेस्ट एनुअल रेट ऑफ नेट फॉरेस्ट लॉस इन 2010 टू 2020, मींस लास्ट 10 ईयर्स में सबसे ज्यादा डिक्लाइनिंग कहाँ पे हुआ है फॉरेस्ट में, तो वो हुआ है अफ्रीका में. ओके, एंड अदर हैंड पे अगर देखोगे आप, तो एशिया हैड द हाईएस्ट नेट गेन फॉरेस्ट. तो एशिया में नेट गेन फॉरेस्ट एशिया में सबसे ज्यादा हुआ है, एंड लार्जेस्ट प्रोपोर्शन ऑफ वर्ल्ड फॉरेस्ट वेयर इज द ट्रॉपिकल. तो कौन से वेजिटेशन टाइप सबसे ज्यादा है, तो दैट इज द ट्रॉपिकल, दैट इज 45%. उसके बाद आता है बोरियल, बोरियल मीन्स हम बोल सकते हैं कि ताइगा, दैट इज मोस्टली इन साइबेरिया रीजन पे जो आता है, तो दैट इज रशिया का पार्ट है, दैट इज बोरियल फॉरेस्ट, ताइगा फॉरेस्ट, एंड नेक्स्ट इज द टेम्परेट एंड सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट. सो मोर देन 54% ऑफ द वर्ल्ड फॉरेस्ट इज ओनली इन द 5 कंट्रीज, दैट इज रशिया, ब्राजील, कैनेडा, यूएसए एंड चाइना. And the highest percentage of plantation forest were in the South America, and lowest were in the Europe. ठीक है, so जितना भी plantation afforestation हुआ है, वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे हुआ है, South America में, and lowest कहाँ पे हुआ है, Europe में, because Europe में area ही कम है, as compared to the other countries, and population ज़्यादा है, and different countries है, industrialization ज़्यादा है, इसलिए ये कुछ trend आपको दिखेगा. ठीक है, तो ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा. सो फॉरेस्ट एरिया हैज डिक्लाइन ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड इन पास्ट 3 decades. तो एक ओवरऑल थीम याद रखो, या फिर इसका आउटकम क्या है, की पॉइंट्स क्या है, कि ओवरऑल डिक्लाइन हुआ है. एवरेज में अगर हम देखेंगे तो लास्ट 30 ईयर्स में डिक्लाइन हुआ है वर्ल्ड में फॉरेस्ट कवर. द रेट ऑफ फॉरेस्ट लॉस हैड ऑल्सो डिक्लाइन, बट ऑन अदर हैंड कि जो रेट है जो प्रीवियसली था, तो उससे भी अभी क्या होगा कि फॉरेस्ट का डिक्लाइनिंग रेट है वो भी डिक्लाइन हुआ है. ठीक है, तो कंपैरेटिवली सस्टेनेबल मैनेजमेंट हम कर रहे हैं, इसलिए शायद वो रेट डिक्लाइन हुआ है. तो देखो 15-20 डिक्लाइन टू एन एस्टिमेट 10 मिलियन फ्रॉम 12 मिलियन इन 2010-15. तो जितना 10-15 में डिक्लाइन हुआ था 12 मिलियन का, तो 15-20 में कितना हुआ है, 10 मिलियन ही हेक्टर्स जो है तो वो डिक्लाइन हुआ है. सो दैट 2 मिलियन से एटलीस्ट अभी कंपैरेटिवली कम डिक्लाइन है. सो द नेक्स्ट इज द वर्ल्ड्स टोटल फॉरेस्ट एरिया वाज 4.6 बिलियन हेक्टर्स एंड व्हिच वाज 31%. तो वर्ल्ड का कितना है ये, अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट वर्ल्ड में फॉरेस्ट कवर है 31%. सो इंडिया का जो रहेगा वो कितना है, 24% है. सो इंडिया का जो है वर्ल्ड के जो फॉरेस्ट कवर है उससे इंडिया में कम फॉरेस्ट होगा. ठीक है, तो प्लीज नोट दैट थिंग. तो 31% है अकॉर्डिंग टू ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट विच इज फॉर्मुलेटेड बाय FAO. ओके, सो ये कुछ मैप यहाँ पे प्रोवाइड किया है कि SDG गोल 15 आता है लाइफ ऑन लैंड, तो उसमें फॉरेस्ट एरिया एज प्रोपोर्शन ऑफ टोटल लैंड एरिया
कितना होना चाहिए था, तो जनरली 33% होना चाहिए, तो अभी तक तो 31% ही है. एंड ट्रॉपिकल एरिया इसमें देखो सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कौन सा है, ट्रॉपिकल एरिया, देन बोरियल, देन टेम्परेट एंड देन सब ट्रॉपिकल. ओके सो गो थ्रू दिस पार्ट. सो नेक्स्ट इज द नेक्स्ट न्यूज इज द ग्रीन नॉर्म्स मस्ट बी डिस्कस्ड बाय द कांग्रेस प्रीमियर, जो इसके पहले थे जयराम रमेश एनवायरमेंटल मिनिस्टर, तो उनके थ्रू कुछ रिपोर्ट्स आए. सो एनवायरमेंट मिनिस्टर हैज एक्सटेंडेड डेडलाइंस फॉर रिसीविंग पब्लिक कमेंट्स ऑन ड्राफ्ट EIA नोटिफिकेशन 2020. तो 2006 का जो नोटिफिकेशन है EIA का, एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट, तो उसको रिप्लेस करने वाला था या सप्रेस करने वाला था EIA नोटिफिकेशन 2020, जिसमें थोड़ा सा स्कोप मिला है कि जितने भी रियल एस्टेट प्लान्स हो गए या फिर अदर डेवलपमेंट प्लान्स हो गए, तो उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पे क्या होगा, रिलैक्सेशन मिलने वाला था बिकॉज ऑफ दिस EIA न्यू नोटिफिकेशन. ओके सो बट ड्यू टू कोविड सिचुएशन what Jairam Ramesh that is Congress leader said that, so what is the great urgency in ramming such a far reaching notification through at a time a grave national crisis hai. So I know orders to push through are coming from elsewhere, but surely you can fulfill your dharma as minister responsible for the protecting environment. So right now the condition is different, so isko hum kya karenge, thoda sa baad mein discuss karna chahiye ya fir isse इसके रिलेटेड जो डिस्कशन है, द नोटिफिकेशन शुड बी डिस्कस इन द पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी एंड आफ्टर दिस कोविड सिचुएशन. सो नेक्स्ट इज द यहाँ पे कुछ पार्ट्स दिए यहाँ पे, द न्यू प्रोविजन वुड रिजल्ट इन लार्ज प्रोपोर्शन ऑफ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स बीइंग आउट ऑफ द स्कोप ऑफ EIA. सो व्हाट आई सेड कि यहाँ पे थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिलेगा एंड दैट्स व्हाई यहाँ पे इनको क्लियरेंस पास मिलेगा जो भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हो गया या कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट हो गए. सो प्लीज गो थ्रू दिस ऑल पॉइंट्स. So EIA notification 2006 आपके लिए प्रोवाइड किया यहाँ पे, उसके ऑब्जेक्टिव भी दिए है एंड प्लीज गो थ्रू दिस ऑब्जेक्टिव, ये आपको करना है. एंड देन एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट थोड़ा सा देख लो, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट होगा या 48A आर्टिकल जो है कॉन्स्टिट्यूशन में, दैट इज अंडर द DPSP, दैट इज डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी. तो स्टेट शैल एंडेवर टू प्रोटेक्ट एंड इम्प्रूव द एनवायरमेंट एंड सेफगार्ड द फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ ऑफ द कंट्री. सो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज के एक्जैक्टली ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ये यहाँ पे प्रोवाइड किया. सो प्लीज गो थ्रू दिस पॉइंट. ओके सो सिमिलरली देखो कि सिंगल विंडो एक सोल्यूशन के लिए, कि जैसे EIA नोटिफिकेशन होते हैं तो वैसे ही एक परिवेश स्कीम है, तो आपको शायद देखना चाहिए अ प्रो एक्टिव एंड रिस्पॉन्स फैसिलिटेशन बाय द इंटर एक्टिव विट्रियस एनवायरमेंटल सिंगल विंडो हब. ठीक है, सो दैट इज द परिवेश एंड परिवेश इज फॉर द एनवायरमेंट रिलेटेड. यहाँ पे जो भी प्रोजेक्ट्स हो गए फॉर ऑनलाइन सबमिशन एंड मॉनिटरिंग ऑफ द प्रपोजल सबमिटेड बाय द प्रोपोनेंट्स फॉर सीकिंग, मींस जो भी प्रोजेक्ट है तो उनको थोड़ा एक्टिव मोड पे या उनको फास्टली सीक करने के लिए या सिंगल विंडो हब होगा फॉर द एनवायरमेंटल क्लियरेंस. ओके सो EIA नोटिफिकेशन से पैरेलल ये स्कीम है, सो प्लीज लुक आउट द स्कीम. उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हो गए कि एनवायरमेंटल क्लियरेंस, फॉरेस्ट क्लियरेंस, वाइल्ड लाइफ क्लियरेंस and CRZ means coastal regulation zone clearance. ठीक है, so please go through this news also. And next news is Italian hydropower project. So we already discussed this explanation. This project that is Italian hydro projects in Dibang Valley. So यहाँ पे information दिया है आपको. So May 2020 part 1 lecture में आपका already ये covered है. And इसके PPTs भी आपको provide किया है. So you have to visit the Telegram channel that is Environment the Hindu. तो यहाँ पे आपको सब PPTs मिल जाएंगे. सो प्लीज डाउनलोड द PPTs एंड रीड फॉर द May 2020 पार्ट 1. यू कैन ऑल्सो वॉच द वीडियो फॉर द सेम या फर्स्ट जो लेक्चर इसके लिए प्रोवाइड किया पार्ट 1 का, सो वो भी आप देख सकते हो. तो इसको डिटेल में हमने डिस्क्राइब किया है. ओके सो वी ऑलरेडी डिस्कस ऑल द न्यूज फ्रॉम द 10th ऑफ मे टू 17th ऑफ मे. सो जस्ट रिवाइज एंड डाउनलोड द PPT फ्रॉम द टेलीग्राम चैनल एंड यू कैन यू ऑल्सो हैव टू सब्सक्राइब for the next news on the YouTube. So you have to subscribe the YouTube channel. And next thing is ki jahan pe aur bhi news main provide kar raha hu, but these news are some different news ki jahan pe aapko Indian Ocean Commission vagera etc aise kuch news milenge, to which are not directly relevant with the environment, but I exactly yahan pe aapko sab provide kiya hai ki some of the formats mein iske extra informations jo news mein the. So just download the PPT, you will get all the news and some of the questions. We are also providing some question related to current affairs on the Telegram channel.
So please attempt those questions. Okay. So thank you. Okay.